हेलो गाइस, दिस इज आदित्य फ्रॉम पीसी किंग्स। फाइनली हमारे स्टोर पे एक और नया पीसी बिल्ड हो रहा है। ये भैया आए हैं हमारे पास। हेलो गाइस, मेरा नाम प्रियांश। और ये इनका कंपोनेंट्स है 5600 जीटी का। अभी हम लोग फटाक से बनाएंगे, ठीक है। और इन्होंने जो कैबिनेट सिलेक्ट किया है वो है एंटेक का AX65, जो कि आप देख सकते हो वहाँ पे रखा हुआ है। अभी फटाक से बिल्ड करेंगे और उसके बाद आपको दिखाएंगे। गेमिंग एंड एडिटिंग पीसीज बाय करने के लिए आज ही विजिट करें पीसी किंग स्टोर को, या फिर इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करें टू बुक योर पीसी। हम आपके बजट एंड रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से आपका पीसी अच्छे से बिल्ड करके टेस्ट करके शिप भी कर देंगे आपके डोर स्टेप तक। एड्रेस, फोन नंबर, गूगल मैप लोकेशन लिंक ऑल इन डिस्क्रिप्शन। तो फाइनली हम लोगों ने भैया का पीसी रेडी कर दिया है, एकदम चकाचक अच्छे से RGB सिंक होके। देखो पांचों फैंस चल रहे हैं। एंड यहाँ पे जो हम लोगों ने कंपोनेंट्स यूज किए हैं वो है Ryzen 5 5600 GT। अच्छा APU है अपने बजट के हिसाब से। M4 प्लेटफॉर्म में 30 से 35 हज़ार का जिसका भी बजट रहता है वो ये ले सकते हैं। फिर एज इट इज़ अ Gen 3 सपोर्टेड CPU। हम लोगों ने मदरबोर्ड यहाँ पे यूज किया है गीगाबाइट का B450M DS3H वाईफाई लेटेस्ट वर्जन वाला। इसमें ARGB हेडर्स आते हैं, तो उसमें से आप कंट्रोल कर सकते हो मदरबोर्ड के सॉफ्टवेयर से। अब Ryzen 5 5600 GT स्टॉक कूलर पे बहुत ही हॉट चलता है, तो हम लोगों ने यहाँ पे कस्टम एयर कूलर लगाया है IC612 V2 ARGB, जो कि हमारा फेवरेट है। आराम से ये टेम्परेचर्स मेंटेन कर लेगा। 100% लोड पे 80-81 डिग्री ही जा रहा है एकदम गर्मी में भी। देखो DDR4 रैम की प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, इसलिए हम लोगों ने नॉन हीट सिंक वाला ही लगाया है। मतलब DDR4 अभी पूछो मत, जो मिल रहा है वो उठा लो अच्छे ब्रांड की। तो G-Skill का Aegis 8GB × 2 स्टिक्स लगाई है हम लोगों ने 3200 मेगाहर्ट्ज पे, डुअल चैनल में चल रही है, मस्त परफॉर्मेंस निकलेगी। एंड नेक्स्ट जो हम लोगों ने पावर सप्लाई यूज किया है वो है बहुत ही बढ़िया MSI का A550BN 80+ ब्रॉन्ज रेटेड है। एंड मस्त पावर सप्लाई, बहुत ही अच्छी चॉइस है हमारे कस्टमर साहब की। आराम से इसमें आप 50-60 लगा सकते हो इन फ्यूचर अपग्रेडेबिलिटी बहुत ही अच्छी है इस पीसी की। एंड 32GB रैम भी कर सकते हो, क्योंकि 2 स्लॉट्स भर गए हैं, 2 स्लॉट्स में 8-8GB और लगा सकते हो, तो टोटल 32GB हो सकता है। एंड अब हम लोग यहाँ पे कस्टमर भाई साहब का थोड़ा फीडबैक जान लेते हैं, कैसा लगा आपको यहाँ पे आके। दोस्तों भैया ने पीसी मेरा बहुत अच्छे से बनाया टाइम लेके, और अच्छे से मतलब केबल मैनेजमेंट भी अच्छे से करी हुई है, और सब कुछ अच्छे से है, बिल्कुल अच्छे बेस्ट है। पीसी किंग्स का पीसी बना। ओके, तो आपको भी अगर पीसी बिल्ड करवाना है अंडर किसी भी बजट स्टार्टिंग फ्रॉम 15,000 अप टू 4-5 लाख, आराम से आप पीसी किंग्स
स्टोर को विजिट कर सकते हो या फिर इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। मंडे टू सैटरडे सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक अच्छे से अपना पीसी बिल्ड करवा सकते हो, फुल ट्रांसपेरेंसी के साथ, प्रॉपर जीएसटी बिल के साथ, सील्ड पैक कंपोनेंट्स। मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।